ये तो बड़ा सा सरप्राइज वाला है। मैं आपको पता है मैं कहा गई थी चूल्हे में पिज्जा आया था और जैसे मैं क्या लाई बताऊं, ये देखो एकदम मैं लॉक लगा सकती हूँ और ये देखो ऊपर से सिक्के डाल सकती और जैसे मैं सिक्के डाल सकती हूँ और देखो तीसरा डाल। ये तो आपने बता दिया, अब ताला दिखाती हूँ आपको। फ्रेंड मैं इसके ताला लगा रही हूँ, अब बताओ। देखो छोटा सा ताला है तो दिल क्यों नहीं रहा फ्रेंड्स मैंने लगा दिया देखो। और अब मैं ये चीज दिखाऊंगी। देखो फ्रेंड्स पहले मैं दाल दिखा, देखो दाल। हेलो और इसका क्लेचर सामान और ये देखो इसका कांच, ये इसका दिखता भी है। इसका बैग देखो, इसका बैग और देखो इसका दूसरा बैग, देखो इसका सेंटर, देखो इसकी कंघी। पहले मैं इसकी कंघी कर दूं। ये देखो कंघी रख दी। देखो इसका लोशन। बाय, फिर मिलेंगे। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। चैनल वाला बटन भी दबा देना और भूलना